गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। मैं अमित कुमार आज आपको दिखाने वाला हूं कि एक बैट आया है हमारे पास। रिफर्बिश करना है और रिपेयर करना है उसको। तो आज हम आपको उसकी फुल वीडियो दिखाएंगे कि कैसे रिपेयर और रिफर्बिश आप अपने घर पर भी कर सकते हैं। देख सकते हो फ्रेंड्स, ये बैट बिल्कुल मैंने साफ़ कर दिया है इसको। देखिए बिल्कुल एंटी स्कफ शीट भी इसकी उतर चुकी है, स्टिकर भी उतर चुका है। अब हमको इसकी जो चिपचिपाहट है इसको दूर करने के लिए हमें एक ऑयल की ज़रूरत होती है जिसका नाम है तारपीन का तेल। कि भी किसी भी आपको सैनिटरी वाले के पास, हार्डवेयर वाले के पास ये ऑयल अवेलेबल मिलेगा। इसको आपको ज़रूर साथ में रखना पड़ेगा। ये एंटी स्कफ शीट्स का स्टिकर उतारने के बाद इसकी जो फिनिशिंग है वो आप खुद देखेंगे अपनी आंखों से कितनी जल्दी ये इसकी थिकनेस को गायब कर देता है।